वालेकुम। तो जी भाई तुम आते जो दुध कहने चुनते हैं ऑस्ट्रेलियन गावां का, तो मशीना ना कहीं चाहिए नहीं चाहिए जी। सारे पैप लगे सारे बंदे लगे सारे बंदे लगे गावां चो ऑस्ट्रेलियन पैपा ने जरिए सारा वो चिलर के अंदर पे चिलर से जा रहा दुध। अभी दुध लैन आए हैं, कैनी भर रहा मुंडा अपनी। दुध लैन आए हैं, कैनी भर रहा मुंडा बाहरों आ रहा मैंने चाहिए आ रहे उन्होंने आ रहा दुध फ्रैश दुध हो रहे बाहर। गावां लगियां ने सारियां नालों नाल चो रहे हैं जाके। सारियां गावां लगियां ने बस गावां के बगैर टैग लगे सारे नाल बच्चे दिखे ने गावां ने जोड़े बच्चे दिते हैं सारे टैग टूग नंबर लगे हैं उन्होंने सारे बच्चे क्या बैठे ने सारे जान। वो सामने लाइटां बाल रही उत्थे डेरा है अपना। सैलेज भी बन रहा भी तुहानूं विखाईए। वो भी तुहानूं विखाने भाई सैलेज बन रहे वो बरेब के सैलेज बन रहे तुहानूं भी विखाईए। गन्ने शन्ने खाने तो गन्ने शन्ने का दसो तुहानूं गन्ने भी खवाने गन्ने शन्ने वाह पे ने अपने है कमाल पे अपना। लो उन्होंने सारा पट्ठे छोटे कुतरे ने यह मशीन है मशीन इतने सारा बना की सैलेज ट्रैक्टर लाते हैं पिछा फिर सारा बना की गन्ने शन्ने कुतर लेंगे। सारा सैलेज स्टाक किया है सारा सैलेज है सारा सैलेज स्टाक किया है गाँव से। यह अपना कन्ने कुन्ने पे ने कमाल अपना।
ਉਹ ਖਾ ਮਖਾ ਗਏ ਪਾਸੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਇਹ ਗੰਨੇ ਛੰਨੇ ਪਏ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਗੰਨੇ ਪਏ ਨੇ। हाले माशाल्लाह जड़ा ना काम शाम जारी है डेयरी ते हाले गुटका टायर शैल लगनी था। बाकी सारा तुम देख रहे जी, हाले कंस्ट्रक्शन भी चल रही, काम शाम हो रहा। यह बड़ी टैंकी है, टैंकी का बड़ा फायदा है भाई, पानी खोलो सारा गोबर शोबर साफ, कोई बंदियां शंदियां का कोई काम नहीं है सफाई करना, बड़ा प्रैशर है पानी का। पानी खोली का तो ऐ सारा साफ सुथरा हो जाता काम। टाइम चौखा हो गया, नहीं तो तुम अगों भी वहा के लिया सारा गाँव का सिस्टम। जे आंदे तुम वहा लिया अगों। दो ही इधर भी बच्चे है गए इन्हों के, यह देखो सारे बच्चे बैठे ने गाँव के, ये बहुत छोटे हैं जेडे 2 3 4 दिन के। बाकी यह गाँव देखो माशाल्लाह। लो जी है लून शून भी रखे है, नमक शमक चट दी ने ऐसे अपनी गाँव के सैलड खा रहे हैं। हाँ जी, वाह वाह वधिया काम है। हाँ गर्मियां तो यह पखे लाए ने, बड़े बड़े पखे चलते हैं, नाले पानी की फवार चलती है। यह गां देखो कि सोहनी है, इनका कलर चेक करो कि सोहना। ये अपना नील गाय लग रही है की ख्याल, ये नील गाय लगती है। और सारिया अगे गावां ही गावां ने माशाल्लाह। चलिए वापसी नूं फिर चुआई वाले पासे आ गए आप।